मिनिस्ट्रियल एएसआई स्टेनो, 2 लिस्ट जारी होने के बाद एक फ्रेश लिस्ट और आ गई है। क्यों आ गई है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, स्किल टेस्ट, मेडिकल, डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन, री मेडिकल एग्जामिनेशन सब एक साथ हो रहा है। टाइम कैंडिडेट्स को कम मिला और कम टाइम मिला तो वैकेंसी पूरी नहीं हो पाई, यानी कि कैंडिडेट्स क्वालिफाई नहीं हो पा रहे। तो ये देखिए नोटिस सीआरपीएफ की साइट, रिक्रूटमेंट साइट पर आ गया है। इन कंटिन्यूएशन टू दिस डायरेक्टरेट नोटिस डेटेड 8 Jan 2023, it is to inform that candidates who have had applied for the post of head constable ministerial 2022 and shortlisted can appear for the skill test and PST-DV even without admit card, and the venue date as per updated data of fresh shortlist candidate uploaded on CRPF website। 4 जनवरी का ये नोटिस है। अब आपको फ्रेश लिस्ट भी आपको दिखा देते हैं। तो देखिए कट ऑफ कम आ रही है, उसका रीजन यही है। लिस्ट ऑफ फ्रेश शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स, कितने कैंडिडेट्स को और पास किया गया है हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए, और क्यों पास किया गया, तो ये आप बेहतर समझ सकते हैं कि पूरा काम एक साथ हो रहा था, टाइम नहीं मिला टाइपिंग टेस्ट के लिए। अब यहाँ पर आप देख लीजिए कितने कैंडिडेट्स को और पास किया है, 286 पेज है। 286 पेज पर ही डायरेक्ट जाके देखते हैं। 8000 कैंडिडेट्स को और क्वालिफाई कर दिया गया। अब ये 8000 कैंडिडेट्स जो क्वालिफाई किए गए हैं, इनका आप अपना नाम इसमें सर्च कर सकते हैं। नाम के बाद इसमें ग्रुप सेंटर जहां पे आपका स्किल टेस्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो, और डेट दिया हुआ है। अब इसमें क्या मेडिकल भी होगा एक साथ ही? देखिए मेडिकल भी होगा, लिखा है यहाँ पर DME and RME, date of skill / PST and document verification, detail medical examination, री मेडिकल एग्जामिनेशन। तो तमाम वो 8000 कैंडिडेट्स जिनका नाम यहाँ पर आ गया है वो तैयारी में जुट जाएं। अब तैयारी तो क्या होगी, देखिए बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनको टाइपिंग नहीं आता। टाइपिंग नहीं आता तो आपको जाने का वहां पर कोई औचित्य नहीं है। हाँ, आप देख के आना चाहें तो बात दूसरी है। कुछ हमारे साथियों ने ये भी जानना चाहा था कि मुझे टाइपिंग तो नहीं आता लेकिन मैं मेडिकल मेरा हो जाए तो मुझे पता चल जाएगा कि मेरा क्या इशू है। वो तब होगा मेडिकल जब आप स्किल टेस्ट में क्वालिफाई होंगे। और टाइपिंग आपका अच्छा है, हिंदी में 30 और इंग्लिश में 35 पर मिनट का आपका स्पीड है। की डिप्रेशन KDPH 5 की डिप्रेशन पर जो स्टैंडर्ड है उसके अकॉर्डिंग यदि आपका टाइपिंग टेस्ट है तो बिल्कुल आप जाइए, और मौका मिला है आपको क्योंकि वैकेंसी अभी बची हुई है बहुत सारी। और जो 2 लिस्ट आई हैं उसके बाद ये तीसरी, और हो सकता है कि आगे एक और आ जाए। तो जो ऐसे कैंडिडेट हैं जो जिनका यहाँ भी नाम नहीं आया, वो अपना टाइपिंग और मेडिकल की आगे की पूरी तैयारी रखें, क्योंकि मेडिकल में भी बहुत सारे कैंडिडेट्स वी टेटू ऐसे जो छोटे छोटे इशू हैं उसमें भी बाहर हुए, क्योंकि हर कोई ये इंतजार कर रहा था कि जब मैं स्किल टेस्ट क्वालिफाई हो जाऊंगा उसके बाद मैं मेडिकल की तैयारी करूंगा। और फिजिकल एक्टिविटी बिल्कुल बंद थी। अभी तैयारी चल रही है, CPO SI की चल रही है, CGL की चल रही है, या और SSC GD का चल रहा है। तो पूरा टाइम तो तैयारी में सिटिंग में ही चला जाता है, फिजिकल एक्टिविटी नहीं हो पा रही, उसकी वजह से ओवरवेट हो गया, और ओवरवेट में भी कैंडिडेट बाहर हो गए। तो ये लिस्ट के साथ एक उम्मीद ये भी है कि एक लिस्ट और आ जाए, लेकिन वो आएगी तब देखिए 12 जनवरी, और उसके साथ ही 12 को ही सारा काम, 12-13 बस। तो 20 तारीख तक हो सकता है कि एक लिस्ट CRPF को और अपडेट करनी पड़े। इसका रीजन यही है कि कैंडिडेट्स क्वालिफाई नहीं हो पा रहे हैं, कम कैंडिडेट क्वालिफाई हो पा रहे हैं। तो बने रहिए दोस्तों चैनल के साथ। जय हिंद।